जब तक इसमें ज़्यादा चीनी डालूँगी तब तक अच्छी उसके बाद में इसमें इतना पाउडर डाल देंगे। अपने पत्तों के बारे में ले लेना, साथ में डालिएगा। पाउडर डाल देती हूँ, मसाला पाउडर डाल देती हूँ, मिर्ची डाल देती हूँ। मैंने ये कितना सा आमचूर पाउडर है, खटाई पाउडर डाल दें। खटाई ज़्यादा पड़ती है, खटाई और सेकेंगे हालत खटाई लहसुन प्याज इसमें ज़्यादा डाली जाती है। नमक और जो है अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें। इसको मैं एक मिनट मिला देखिए मैं अच्छे से कुक कर लेती हूँ। जो मैंने इसमें मटेरियल डाले हुए मसाले वो इसी में मिक्स हो जाए। अभी देखिए मेरा अच्छे से मिक्स हो गया है। आप देख सकते हैं, देखिए बिल्कुल कटके नहीं चक्का तरीके से देखिए मेरा वो तैयार हो जाए। अब मैं क्या करूँगी, अब इसमें से एक सबसे बड़ा पत्ता लिया करूँगी। पहले बड़ा पत्ता लूँगी, उस पर मैं इसको ऐसे लगा ऐसे करके मैं बहुत बड़े बड़े नहीं बनाऊँगी, पतले पतले बनाऊँगी जो आसानी से सीख जाए। अब इसके बाद मैं इससे छोटा पत्ता लूँगी। इससे छोटा पत्ता मैंने इधर इसकी नोक रखी हुई है, इसकी नोक मैं इधर कर दूँगी और इसको ऐसे रखूँगी। देखिए इसके अंदर आ गया, साइड से लूँगी कि उसके अंदर आते जाएगी। मेरे 2 पत्ते हो चुके हैं। मैं एक पत्ती और लगा देती हूँ। अब ये पत्ती मैंने इधर रखी है, तो ये पत्ती मैं इधर रखूँगी। उसी तरह से देखिए उसका बटन लगाती हूँ। इसमें भी लगा दिया है। अब इसमें भी लगाने के बाद मैं इसको ऐसे करूँगी और इसको ऐसे करूँगी। इसमें मैं थोड़ा सा ये लगाऊँगी लाइक गाइस ग्लू और पेपर ऐसे जरा जरा सा इसमें लगाती जाऊँगी जिसमें चिपक जाए। हाँ, मैं एक चीज़ तो आपको बताना ही भूल गई कि इस बैटर में मैंने चने की दाल भिगोई थी, चावल और उड़द की दाल भिगोई थी। उड़द दाल को धो के पीस दिया इसमें। मैंने इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला दिया है जिससे ये कुरकुरे आ जाए चुरचुराना। इसमें मैंने दाल, उड़द की दाल, चने की दाल और चावल थोड़ा सा डाला हुआ है। चावल से ये एक में चिपकने की शक्ति ज़्यादा हो जाती है चावल उड़द की दाल से। अब ऐसे ऐसे करके देखिए ढकते समय तो इसमें जरा सा फिर लगा दूँगा। इसी तरीके से सारे पत्ते बन चुके हैं। थोड़े थे अभी रह गए, और बना लेते हैं। और एक ऐसे लगाते हुए अगर खाए कि मैंने इस तरह से रख दिया। उससे जितना बचा हुआ सारा मसाला जब इसको अच्छे से लगाएंगे तब ये अच्छा सा मसाला डालेंगे। हम यहाँ भात चावल तो नहीं डालते थे, बट आज मैंने चावल डाला। एक बार मैंने चावल डाल दिए तो बहुत ही थोड़े बने, इसलिए मैंने आज इसमें चावल डाल दिया। जितना बचा मैं क्या करूँ इसमें अच्छा ही हो जाएगा। अब देखिए इसको ऐसे करके अच्छा इसमें मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई चढ़ाने के बाद मैं क्या करूँगी, इसमें बस ज़्यादा नहीं हल्का सा देखिए तेल मेरा तेल हो गया। अब मैं इन पत्तों को इसी में ऐसे रख दूँ। सब उस तरह बनाने में बहुत टाइम लगता है। देखिए मैं इनको ऐसे रख के इनको मैं बीच आँच में बंद कर दूँगी। लगाया इसको मैं हल्का सा ऐसे देखिए उलट दे रही हूँ। इनको उलट पुलट के मैं सेक लूँ। हल्का सा तेल लगाया था, मेरे को लग रहा है कि कोई जरा सा मैं पानी का छींटा दे दूँ। क्योंकि मैं जरा सा पानी का छींटा दे दूँ ये अच्छा तेल लगा हुआ है। जाएंगे जैसे सब्जी में छींटा मारते हैं क्योंकि सब्जी में वैसे भी इसमें छींटा हल्का सा लगा दिया। आगे ऐसे इसको तैयार हो गया। जरा पानी इसको मैं जरा सा ठंडा करके बस